हाँ दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी लोग का फिर से नए वीडियो के साथ स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, आज ये संपर्क कंपनी का ब्लूटूथ स्पीकर रिपेयर होने के लिए आया दोस्तों। जो कि इस साउंड में प्रॉब्लम है दोस्तों, हमारा चार्जिंग जैक टूट चुका है। तो चलिए आज इस साउंड में हम आप लोग को दिखाते हैं चार्जिंग जैक किस तरीके से लगाया जाए दोस्तों। तो हमारा चार्जिंग जैक बार बार उखड़ेगा नहीं, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कि इसमें हमारे सपोर्टिंग बहुत ही कम है। अगर इसमें हम चार्जिंग जैक सेम लगाएंगे तो इसमें पहले भी एक बार जैक लग चुकी है, तो हमारा जैक फिर से उखड़ जाएगा। तो चलिए हम आप लोग को ये दिखाते हैं जम्पर से इसमें चार्जिंग जैक किस तरीके से लगाया जाए। तो आप लोग देख सकते हैं ये हमारे पास चार्जिंग जैक है, जो कि हमें लाइट वाली चार्जिंग जैक है, आप लोग देख सकते हैं, जो कि हमें मार्केट में मिल जाती है दोस्तों। ये किसी भी इमरजेंसी लाइट में भी लग के आती है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले इसे मल्टीमीटर से, ये हमारा मल्टीमीटर है, बर्जर मोड पे सेट कर लेना है और इससे में इसमें प्लस माइनस चेक कर लेना है। तो ये प्लस वाला पॉइंट प्लस पे रख मदरबोर्ड पे रखना है। आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारा प्लस पॉइंट है। देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा एक साइड में प्लस एक साइड में माइनस। तो चलिए इसमें हम जम्फर लगा ले रहे हैं, आप लोग बने रहे हमारे वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, इसमें हम जम्फर कर ले रहे हैं, उसके बाद ये चार्जिंग जैक दिखाएंगे किस तरीके से सेट करना है। सबसे पहले इसमें हमें जम्फर लगाना है, आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हमें दो जम्फर लगा लेना है। एक प्लस जम्फर हो गया और ये दूसरा हमारा माइनस पॉइंट का जम्फर हो गया। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे दोनों जम्पर लग चुके हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके से जम्पर लगा लेना है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे टैप मार दे रहे हैं और इस प्लेट को हमें बांध लेना है प्लास्टिक में। तो इस तरीके से और कर देना दोस्तों, और इसमें हमें चार्जिंग जैक को सेट कर देना है। ठीक, आप लोग देख सकते हैं।